गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. वेलकम बैक टू ग्रामर लर्निंग. इन प्रीवियस लेक्चर्स आई एक्सप्लेन यू नाउन क्लॉजेस एंड एडजेक्टिव क्लॉजेस. टुडे आई विल एक्सप्लेन यू एडवर्ब क्लॉजेस. बिफोर स्टार्टिंग दिस चैप्टर, इन लास्ट लेक्चर आई टोल्ड यू टू रिवाइज द काइंड्स ऑफ एडवर्ब्स because it is very important to learn adverb clauses. Now what is a clause that you know? What is an adverb that also you know? Adverb always qualifies the verb or another adverb in the sentence. Here, what is an adverb clause that we will see? A clause in a complex sentence does the work of an adverb is called an adverb clause. A clause in a complex sentence which does the work of an adverb is called an adverb clause. And they are of many kinds. Here 8 kinds are given, like kinds of adverbs. Kinds of adverb clauses are also given. The first one is time, adverb clause of time, adverb clause of place, adverb clause of purpose, adverb clause of reason, adverb clause of condition, adverb clause of result, adverb clause of comparison, and adverb clause of supposition or contrast. We will study all the kinds in detail through the examples. Here, you will understand through the examples only, so that I have taken this manner, this way of teaching to you for this chapter. So let's start with the kinds of adverbs, adverb clauses. First one is adverb clause of time. Now, what is adverb clause of time? This, the clause which shows, which has the words showing time. The adverb clause which has the words showing time is adverb clause of time. Now which words show time? Let's see. Adverb clauses of time are introduced by the subordinating conjunctions. We have seen that subordinating conjunctions are WH words mostly. Okay, and time means the words which show time, like when, whenever, while, before, after, till, since, etc. These words show adverb clause of time. When, whenever, जब भी, कभी भी. Okay, before यानी पहले, after यानी बाद में, till यानी तब तक, since यानी time बता रहा है since भी. Okay, so these words shows adverb clause of time. See, here it is written. Now let's start the examples, understanding the examples. When the cat is away, the mice will play. When the cat is away, the mice will play. Here, when will the mice play? When the cat is away. This shows time. This shows time, so that it is adverb clause of time. Second one, he flatters her whenever he meets her. Whenever, again, जब भी वो मिलता है. Again, it is adverb clause of time. Do not talk while you are eating. कब नहीं talk करना है? While you are eating, at the time when you are eating. Okay, जब तुम खाना खा रहे हो तब तुम्हें talk नहीं करना है, talking नहीं करनी है. Before you go, bring me a cup of water. Before you go, तुम जाओ उससे पहले. So here also it is showing time. Then I will meet you after the meeting is over. मैं तुम्हें मिलूंगी. When? After the meeting is over. Here also it is showing time, after the meeting is over. Wait till I return. Wait till I return. कब तक wait करना है? जब तक मैं ना आऊँ. Till I return. Okay. Then next one is I have been ill
सिंस आई रिटर्न फ्रॉम पुणे, कब से बीमार हो, जब से पुणे से आए हैं. ओके, इट इज़ ऑल्सो शोइंग टाइम. सो सिंस आई रिटर्न फ्रॉम पुणे, इट इज़ एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम. एज आई केम आउट माय मदर मेट मी, हियर एज आई केम आउट, जैसे ही मैं बाहर आया उस समय पर मेरी मम्मी मुझे मिली. एज आई केम आउट. नेक्स्ट वन इज एज सून एज शी हर्ड द न्यूज, एज सून एज शी हर्ड द न्यूज शी बिगेन टू क्राई, कब रोने लगी वो. एज सून एज शी हर्ड द न्यूज, जैसे ही उसने ये न्यूज सुने वैसे ही तुरंत वो रोने लगी. सो इट इज ऑल्सो शोइंग टाइम, सो एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम. नेक्स्ट वन इज जस्ट एज ही एंटर्ड द रूम द क्लॉक स्ट्रक 12, 12 कब बजे, जैसे ही वो रूम में एंटर हुआ, जैसे ही वो रूम में एंटर हुआ. जस्ट एज ही एंटर्ड द रूम द क्लॉक स्ट्रक 12, वो जैसे ही रूम में एंटर हुआ तभी क्लॉक ने 12 बजे की साइन दी. वो अलार्म बजता है ना क्लॉक में, बेल बजती है. नो सूनर डिड ही सी अस देन ही डिसअपियर्ड, नो सूनर डिड ही सी अस, यहाँ तक है. ओके, नो सूनर डिड ही सी अस, जब तक उसने, नो सूनर डिड ही सी अस देन ही डिसअपियर्ड, जैसे ही उसने हमें देखा वैसे ही वो वहाँ से गायब हो गया. सो ऑल दिस वर्ड्स शोज बिफोर आफ्टर टिल सिंस एज एज जस्ट एज नो सूनर, ऑल दिस वर्ड शोज टाइम. सो इट इज एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम. अंडरस्टूड एडवर्ब क्लॉज ऑफ टाइम. The words which show time in the clause, that clause will be adverb clause of time. The next one is adverb clause of place. Place means jagah. Okay, so obviously here the subordinating conjunction where will be used. Where, wherever, whence, whither, ye sare use honge. Okay, where, wherever, whence. Whither. I will give you the meanings of whence and whither. Okay, see the examples. The first example is I have put the book where no one can find it. I have put the book. कहाँ पर रखी है, कैसी जगह पर रखी है, where no one can find it. जहाँ से किसी को भी ना मिल सके. Where no one can find it. Second sentence, he fled where no one could find it. कहाँ पर भाग गया वो, where no one could find him. जहाँ से कोई उसे ढूंढ नहीं सकता वैसी जगह पर वो भाग गया. Then next is I make friends wherever I go. I make friends wherever I go. जहाँ जहाँ पर भी मैं जाता हूँ वहाँ वहाँ पर मैं फ्रेंड्स बना लेता हूँ. प्लेस हुई ना जहाँ जहाँ पर. ओके, ऐसी जगह पर वो भाग गया जहाँ से, तो वो भी प्लेस हुई. मैंने ऐसी जगह पर बुक रख दी जहाँ से कोई भी उसे ढूंढ नहीं सकता, वो भी एक प्लेस हुई. देन फोर्थ सेंटेंस, यू कैन स्टे वेन एवर यू लाइक. हियर वेन एवर इज गिवन, यू कैन स्टे वेन एवर यू लाइक. Here whenever will not come, what will come, wherever. Okay, this sentence is given wrong. Printing mein mistake hui hai. You will write you can stay wherever you like. Okay, jahan par rehna hai wahan par reh sakte ho. Whenever you like hai wo time mein chala jayega, whenever. Okay, aur whence hai wo different hai. Whence is different from whenever. Go quickly whence you came, जहाँ से तुम आए हो. Whence का मीनिंग है जहाँ से तुम आए, from where. Go quickly from where you came,
तुम जहाँ से आए हो, वेंस का मीनिंग है फ्रॉम वेयर, फ्रॉम विच प्लेस, ओके, फ्रॉम वेयर. द विंड ब्लोएथ विद हर इट लिसिट, ओके. जब भी विंड ब्लो करता है उस प्लेस पर वो सुनाई देता है. विदर का मीनिंग है टू विच प्लेस, टू विच प्लेस द विंड ब्लो इट कैन बी लिसेंड, ओके, वो सुनाई देता है. अंडरस्टूड? विदर का मीनिंग, वेंस का मीनिंग. देन एडवर्ब क्लॉजेस ऑफ पर्पस, पर्पस यानी कुछ काम किया है तो क्यों किया है, कोई पर्पस है. सो हियर विच कंजंक्शंस विल बी यूज्ड, दैट और लेस्ट, ओके, दैट और लेस्ट. सी इन टू थ्री काइंड्स ऑफ एडवर्ब क्लॉजेस दैट विल बी यूज्ड. यू हैव टू रीड द होल क्लॉज एंड फाइंड आउट द मीनिंग ऑफ द सेंटेंस सो दैट यू कैन फाइंड आउट द करेक्ट काइंड ऑफ एडवर्ब क्लॉज. सी द एग्जाम्पल्स. वी ईट दैट वी मे लीव, वी ईट दैट वी मे लीव, दैट वी मे लीव, पर्पस दिखा रहा है. क्यों खा रहे हैं? ताकि हम जिंदा रह सकें. वी ईट दैट वी मे लीव, हम लोग इसीलिए खाना खाते हैं कि ताकि हम लोग जिंदा रह सकें. दे वर्कड हार्ड दैट दे माइट बिकम रिच. क्यों वर्क हार्ड कर रहे हैं वो क्यों वर्क हार्ड कर रहे हैं? दैट दे माइट बिकम रिच, जिससे वो रिच बन सके. पर्पस क्या है उनका? रिच बनने का. सो दैट दे वर्कड हार्ड. देन थर्ड वन इज दे ही ड्रू द स्वॉर्ड दैट ही माइट डिफेंड हिमसेल्फ. ही ड्रू द स्वॉर्ड दैट ही माइट डिफेंड हिमसेल्फ. क्या पर्पस है स्वॉर्ड उठाने का? ताकि वो अपने आप को बचा सके, प्रोटेक्ट कर सके, ओके. नेक्स्ट वन इज यू वॉक स्लोली लेस्ट यू शुड फॉल. क्यों स्लो वॉक करना है? पर्पस क्या है स्लो वॉक का? नहीं, तुम गिर ना जाओ, इसलिए तुम्हें वॉक स्लो करना है. अंडरस्टूड? नेक्स्ट वन इज शी एट लिटिल लेस्ट शी शुड फॉल इल. उसे कम क्यों खाना है? कम क्यों खाना है उसे? लेस्ट शी शुड फॉल इल, ओके, नहीं तो वो बीमार हो जाएगी. लेस्ट इसीलिए खाना है ताकि वो बीमार ना हो. राइट डाउन लेस्ट यू फॉरगेट ऑल अबाउट द न्यू टर्म्स. क्यों आपको लिखनी है न्यू टर्म्स सारी? नहीं तो तुम भूल जाओगे, ओके. लेस्ट यू फॉरगेट ऑल अबाउट द न्यू टर्म्स. अंडरस्टूड पर्पस? नाउ एडवर्ब क्लॉज ऑफ कोज और रीजन. कोज यानी कारण, रीजन मीन्स भी कारण होता है, ओके. सो हियर विच कंजंक्शंस विल बी यूज्ड? कारण वाले, रीजन वाले कौन कौन से कंजंक्शंस हैं? बिकॉज, एज, दैट, सिंस. बिकॉज, एज, दैट, सिंस, ये वाले हैं. अंडरस्टूड? नाउ लेट्स स्टार्ट द एग्जाम्पल्स. आई शैल हेल्प हर बिकॉज आई लाइक हर. रीजन क्या है? मैं उसे हेल्प करूँगा. आई शैल हेल्प हर बिकॉज आई लाइक हर. मुझे वो अच्छी लगती है इसलिए मैं उसे हेल्प करूँगा, ओके. सो हेल्प करने का रीजन क्या है? क्या कॉज है हेल्प करने का? बिकॉज आई लाइक हर. सो इट इज़ एडवर्ब क्लॉज ऑफ रीजन. नेक्स्ट वन इज आई कुड नॉट कम यस्टरडे. मैं कल नहीं आ पाया बिकॉज आई वॉज इल. क्यों नहीं आ पाया? बिकॉज आई वॉज इल. सो हियर बिकॉज आई वॉज इल इज एडवर्ब क्लॉज ऑफ रीजन. नेक्स्ट वन इज ही थिंक्स बिकॉज ही इज रिच ही कैन बाय जस्टिस. वो ऐसा सोचता है. क्या सोचता है? क्योंकि वो रिच है वो जस्टिस खरीद सकता है, न्याय को खरीद सकता है. यानी उसने कुछ गुनाह किया है फिर भी वो बच जाएगा, ऐसा सोचता है. क्यों सोचता है? व्हाट इज़ द रीज़न फॉर दैट थिंकिंग? बिकॉज ही इज़ रिच.
सो बिकॉज ही इज रिच, ये हमारा आएगा एडवर्ब क्लॉज ऑफ रीजन. नेक्स्ट वन इज एज ही वॉज नॉट देयर. एज ही वॉज नॉट देयर आई स्पोक टू हिज वाइफ, क्योंकि वो वहाँ पर नहीं था. आई स्पोक टू हिज वाइफ, मैंने उसकी वाइफ से बात की, उसकी वाइफ को बताया. ओके, क्यों उसकी वाइफ को बताया? क्योंकि वो वहाँ पर नहीं था. सो वॉट इज़ द रीज़न ऑफ स्पीकिंग टू हिज वाइफ इज एज ही वॉज नॉट देयर. सो हियर दिस क्लॉज इज एडवर्ब क्लॉज ऑफ रीज़न और कोज. कोज या रीज़न दोनों का मीनिंग एक है. As he was guilty, I punished him. What is the reason of punishing him? Because he was guilty. Guilty था, दोषित था. Okay? As he was guilty, I punished him. क्योंकि वो दोषी था, मैंने उसे सजा दी. So, what is the reason of punishing him? The reason is he was guilty. So, here it is adverb clause of reason. Next one is, I am glad that you do not like it. मुझे खुशी है कि तुम्हें वो पसंद नहीं है. ओके, दैट यू डू नॉट लाइक इट, किस चीज़ की खुशी है? वॉट इज द रीजन ऑफ योर ग्लैडनेस दैट यू डू नॉट लाइक इट. सो दिस वन इज ऑल्सो एडवर्ब क्लॉज ऑफ रीजन. नेक्स्ट वन इज, Since you are my friend, I shall help you. Since you are my friend, I shall help you. क्यों मैं तुम्हें help करूँ? What is the reason for helping you? Because you are my friend. Since you are my friend. So this one is also adverb clause of reason. Understood? Then, since you promise to serve me faithfully, I will make you my personal assistant. What is the reason of making you my personal assistant? Because you promised me to serve me faithfully. Your faithfulness, tumhari faithfulness ke karan, I will make you my personal assistant. Okay, so since you promised to serve me faithfully, तुम मुझे serve करोगे, काम करोगे, so this is the reason for making you my personal assistant. Then, adverb clauses of condition. Understood adverb clause of reason? Okay, the first one, understood adverb clause of time? टाइम में कौन कौन से वर्ड्स आएंगे जो टाइम शो करते हैं? व्हेन, व्हेनेवर, व्हाइल, बिफोर, आफ्टर, टिल, सिंस, एज. फिर उसके बाद कौन से वर्ड्स आएंगे टाइम के बाद? प्लेस, एडवर्ब क्लॉजेस ऑफ प्लेस. वहाँ पर प्लेस जो शो कर रहे हैं, मतलब कि वेयर, व्हेरेवर, व्हेंस एंड विदर. देन पर्पस, एडवर्ब क्लॉज ऑफ पर्पस में कौन से वर्ड्स आएंगे जो पर्पस शो कर रहे, पर्पस बता रहे, जैसे कि Lest and that. Then reason. Reason में जो reason बता रहे, because, as, that, since. Now fifth one is condition. Condition यानी what is the meaning of condition? Condition means शर्त. Okay, condition means शर्त. कौन सी शर्त रखते हैं? Adverb clauses of condition are introduced by the subordinating conjunctions if, whether, unless. ये तीनों वर्ड्स हैं वो कंडीशन शो कर रहे. कोई शर्त रखते हैं ना हम. सी द एग्जाम्पल्स. इफ इट रेन्स वी शैल नॉट प्ले. कंडीशन क्या है? अगर रेन नहीं होगी तो ही हम खेलेंगे. इफ इट रेन्स, अगर बारिश हुई, वी शैल नॉट प्ले, हम नहीं खेलेंगे. नेक्स्ट वन इज़, इफ़ यू ईट टू मच, अगर तुम ज़्यादा खाओगे, यू विल बी इल, तुम्हारी बीमार होने का क्या रीज़न है?
यू विल बी इल, तुम बीमार हो जाओगे, अगर ज़्यादा खाया तो तुम बीमार हो जाओगे. सो इफ़ यू ईट टू मच, दिस वन इज़ एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन. बीमार होने की क्या कंडीशन हो जाएगी? इफ़ यू ईट टू मच, ज़्यादा खाना. ओके, इफ़ यू टेल मी द ट्रूथ आई विल फॉरगिव यू. क्या कंडीशन है? अगर तुम सच बताओगे तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा. इफ़ यू टेल मी द ट्रूथ इज द कंडीशन. सो हियर इट इज़ एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन. इफ़ यू टेल मी द ट्रूथ इज कंडीशन, एडवर्ब क्लॉज ऑफ कंडीशन. नेक्स्ट वन इज यू मस्ट हेल्प हर वेदर यू लाइक इट, यू लाइक हर और नॉट. यू मस्ट हेल्प हर, दिस इज मेन क्लॉज. Whether you like her or not is subordinate clause. Now, which type of subordinate clause? That it is showing condition. Okay, तुम्हें help करनी ही होगी. क्या condition पे करनी होगी? तुम्हें वो पसंद है या नहीं है, you have to, you must help her. Next one is he will not pass whether he works or not. वो काम करे या ना करे, he will not pass. क्या condition है? He works or not, he will not pass. Whether he works or not, this is the condition. Okay, so it is adverb clause of condition. Unless he works harder, he will fail. Unless he works harder, he will fail. Unless he works harder, ये पूरा है एडवर्ब क्लॉज. और उसकी कंडीशन क्या है? अगर उसने हार्ड वर्क नहीं किया, he will fail. Unless he works harder, he will fail. So adverb clause of condition. Next one is I will give you. I will give you on the condition that you admit your guilt. मैं तुम्हें forgive कर दूंगा. I will forgive you. मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा. कौन सी condition पे? On the condition that you admit your guilt. तुम अपना गुनाह कबूल कर लो. On the condition that you admit your guilt. ये उसकी condition है. Okay? So this is adverb clause of condition. Understood? So five over, then sixth one is adverb clauses of reason. Result. Result मतलब कि जो उसके बाद जो उसका result दिखा रहे, क्या हो सकता है. Usually it is shown with that से use होता है, that use होता है. And usually show, so or such precedes it इन मेन क्लोज. मेन क्लोज में सो या सच दिया होगा, उसके बाद जब दैट दिया है, दैट इज रिजल्ट. ओके, ये रिजल्ट है. अगर आगे मेन क्लोज में सो या सच दिया है और पीछे दैट दिया, इट मीन्स इट इज एडवर्ब क्लोज ऑफ रिजल्ट. नाउ लेट्स सी द एग्जाम्पल्स, ट्राई टू अंडरस्टैंड थ्रू द एग्जाम्पल्स. ही इज ओल्ड दैट ही कैनॉट हार्डली वर्क. रिजल्ट क्या है ओल्ड होने का? दैट ही कैन हार्डली वर्क. ओल्ड होने का रिजल्ट ये है कि वो बड़ी मुश्किल से काम कर सकता है. ओके, शी इज सो काइंड अ वुमन दैट ऑल लव हर. वो इतनी काइंड वुमन है, सो है मतलब इतनी काइंड वुमन है कि मतलब दैट ऑल लव हर, सबको वो पसंद है. ओके, अंडरस्टूड. द न्यूज़ इज सो गुड दैट इट कैन नॉट बी ट्रू. द न्यूज़ इज सो गुड, दैट इट कैन नॉट बी ट्रू. तो इट कैन नॉट बी ट्रू, ये क्या है? उसका रिजल्ट इतने अच्छे हैं कि विश्वास नहीं आ रहा है कि वो सही है. ओके, दे मेड सच अ नॉइस दैट आई कुड नॉट वर्क. इतना आवाज़, इतनी आवाज़ उसने की कि हम काम नहीं कर सकते. ओके, तो ये भी क्या है?
क्या रिजल्ट हुआ आवाज करने का? दैट आई कुड नॉट वर्क. सो इट इज़ द रिजल्ट ऑफ मेकिंग अ नॉइस. दे मेड सच अ नॉइस दैट आई कुड नॉट वर्क. द नेक्स्ट वन इज ही इज सच अ गुड मैन दैट ऑल रिस्पेक्ट हिम. ही इज सच अ गुड मैन दैट ऑल रिस्पेक्ट हिम. इतना अच्छा इंसान है कि वॉट इज द रिजल्ट ऑफ गुड मैन दैट ऑल रिस्पेक्ट हिम. सो हियर ऑल्सो इट इज एडवर्ब क्लॉज ऑफ रिजल्ट. नेक्स्ट वन इज ही सॉरी शी स्पोक इन सच अ लो वॉइस दैट वेरी फ्यू कुड हियर हर. शी स्पोक इन सच अ लो वॉइस. इतनी धीरी आवाज से उसने वो बात कर रही थी. सच मतलब बहुत. इतनी शी स्पोक इन सच अ लो वॉइस. इतनी धीरी आवाज से वो बात कर रही थी कि वेरी फ्यू कुड हियर हर. कि बहुत उसका रिजल्ट क्या हुआ लो वॉइस का? दैट वेरी फ्यू कुड हियर हर. बहुत कम लोग हैं वो उसे सुन पा रहे थे. नेक्स्ट वन इज सो गुड अ मैन इज ही दैट ऑल रिस्पेक्ट हिम. वो इतना अच्छा इंसान है कि सब लोग उसकी रिस्पेक्ट करते हैं. ओके क्या रिजल्ट है उसकी अच्छाई का? गुड है उसका रिजल्ट क्या है? दैट ही इज रिस्पेक्टेड बाय ऑल. ऑल रिस्पेक्ट हिम. द नेक्स्ट वन इज सो टेरिबल अ डिजीज ब्रोक आउट दैट वेरी फ्यू पीपल वर लेफ्ट अलाइव. सो टेरिबल अ डिजीज ब्रोक आउट. जैसे अभी COVID-19 चल रहा है. टेरिबल डिजीज है ना. दैट वेरी फ्यू पीपल वर लेफ्ट अलाइव. इतना टेरिबल डिजीज है. वॉट इज द रिजल्ट ऑफ दिस टेरिबल डिजीज? दैट वेरी फ्यू पीपल वर लेफ्ट अलाइव. बहुत कम लोग जिंदा बचे हैं. Understood. So again, it is adverb clause of result. So bravely did they fight that the enemies had to retreat. So bravely did they fight that the enemies had to retreat. So bravely did they fight. उन्होंने इतनी bravely fight की. What is the result of brave fight? The enemies had to retreat. Enemies हैं उन्हें उनके साथ समझौता करना पड़ा. भाग मतलब हार अपनी accept करनी पड़ी. Understood? So all these are adverb clause of result. ये सब क्या हैं? Adverb clause of result हैं. Understood? So the clause which shows time are adverb clause of time. The clause which shows place are adverb clauses of place. The clause which shows purpose is adverb clause of purpose. The clause which shows reason is adverb clause of reason. The clause which shows a condition is an adverb clause of condition. The clause which shows result is called an adverb clause of result. Understood? Now next one is adverb clause of comparison. तो comparison है उसमें आपको थोड़ा degrees of comparison में थोड़ा जाना पड़ेगा. Okay? Adverb clauses of comparison. Comparison पता है क्या होता है? Comparison मतलब to compare. To compare the thing or the person. Compare करना एक दूसरे के साथ. So यहाँ पर degrees of comparison हमने देखी थी ना, तो वही चीज़ यहाँ पर है. So adverb clauses of comparison are of two kinds. दो kind के हैं, degree and manner. Which two kinds? Degree and manner. Adverb clause of comparison of degree and adverb clause of comparison of manner. These two kinds are there in adverb clauses of comparison. Understood? Seventh and eighth kind I will take in next part of this chapter.
This was part 1. Now in next part, in part 2, I will explain you 7th and 8th kind of adverb clause and the exercises. I hope you understood 6 kinds of adverb clauses. What you have to do, you have to revise this 6 kinds of adverb clauses in homework before the next lecture. Okay, do practicing and try to understand the things. We will meet in next lecture. Till then, bye.